एक ऐसा राज्य जहां पर दो ही चीजें फेमस है। पहला डीजे सार्ज और दूसरा नगपुरी गाने, जिसे सुनकर लोगों का पैर थिरक उठता है। लेकिन इस बार लोगों का पैर के साथ साथ स्पीकर का पिछवाड़ा भी फाड़ना है। चलो लेट्स स्टार्ट द स्पीकर चेक। DJ Munna Kulgo लागता कि सखी लर्निंग में वार्निंग ना तो पाई कुछ ना पावे चुए कहीं पानी कार्बोरेटर से होइल बारे तंग जवानी रोज रोज के मैटर से का कहिए कुछ ना पावे चुए कहीं पानी कार्बोरेटर से होइल बारे तंग जवानी रोज रोज के मैटर से DJ Munna Kulgo सोचा तारी कौनो एक्सपीरियंस वाले ड्राइवर से सिखवा दिए सके।